वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल व्यूअर्स। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल डॉक्टर आसिफ इकबाल अंसारी। व्यूअर्स, एलर्जी के वाले से आज आपको मैं बहुत ही अला किस्म की होम्योपैथिक मेडिसिन बताने लगा, लेकिन स्पेशली इधर गौर से थोड़ी सी ताक सुनने के बहुत ही ज़्यादा लोग एलर्जी के वाले से मेडिसिन यूज़ करते हैं, स्पेशली मेंस के वाले। मेंस को मैं ये ज़रूर कहूँगा कि यार बहुत ही ज़्यादा एंटी एलर्जी मेडिसिन यूज़ मत करें, नहीं तो आप सेक्सुअली डिसऑर्डर हो सकते हैं। तो जिनको एलर्जी वाले, जिनको बहुत ही ज़्यादा किसी भी परफ्यूम से या बहुत ही ज़्यादा आपको हद दर्जा छींकें आती हैं, तो इसकी वजह से एक बहुत ही अला किस्म की होम्योपैथिक मेडिसिन है, वो है जी सबाडीला। सबाडीला आपने यूज़ करनी जब इस तरह की आपको सूरत कंडीशन बने, तो आपने इसको यूज़ करना है 30 ताकत में और 1 7 ताकत में। तो हमें याद रखिए। डॉक्टर आसिफ इकबाल अंसारी गुजार दीजिए। अल्लाह हाफिज़।